السلام علیکم، لائن گرافکس کی طرف سے میں لے کر آیا ہوں آپ کے لیے پریمیئر پرو کی کلاس نمبر 3۔ آج کی کلاس میں ہم سیکھیں گے پریمیئر پرو کا ٹائم لائن ونڈو اور سیکوینس کے بارے میں جانیں گے۔ سب سے پہلے ہم جان لیتے ہیں سیکوینس کیا ہے۔ سیکوینس ایک انگلش کا ایک ورڈ ہے کہ سیکوینس کا معنی ہے ترتیب دینا۔ اب آپ اپنی ویڈیو کی کیا ترتیب دیتے ہیں، کس سیٹ میں رکھتے ہیں، اس پورے سیٹ کو کہتے ہیں سیکوینس۔ اور سیکوینس کہاں بنائی جاتی ہے؟ سیکوینس بنائی جاتی ہے پریمیئر پرو کے ٹائم لائن ونڈو کے اندر۔ سیکوینس بنانے کے دو طریقے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ اپنی ویڈیو کو ڈریگ اینڈ ڈراپ کر کے پورا آپ یہاں پہ ٹائم لائن ویڈیو پہ لے کر آ جائیں اور سیکوینس بن جائے گی۔ نیکسٹ یہ ہے کہ یہ پروجیکٹ ونڈو کے اندر سیکنڈ لاسٹ بٹن دیا ہوا ہے نیو آئٹم، نیو آئٹم میں دیا ہوا اوپر سیکوینس ویڈیو۔ یہاں پر آپ کو دیے ہیں بے تحاشا پری سیٹس، یعنی بہت سارے کیمروں کی ڈیٹیلز دی ہوئی ہیں۔ اوبیسلی اس کی ڈیٹیل نہیں ہوگی، کبھی کبھار مجھے بھی نہیں ہوتی، مگر یہ ہے کہ جیسے یہ ایرے ہے بہت پروفیشنل کیمرہ ہے۔ آج کل جتنے ڈراماز اس پہ بن رہے ہیں وہ اس پہ شوٹ ہو رہے ہیں، اور باقی کینان کے کیمراز ہیں۔ بٹ ہم چلے جاتے ہیں سیٹنگ میں۔ سیٹنگ میں ہم لے لیتے ہیں کسٹم آپشن کہ ہم حساب سے سیکوینس بنا سکیں، یا ہم لے لیتے ہیں 25 فریمز اور اپنی ویڈیو کا سائز لے لیتے ہیں 1920x1080۔ یہاں سے ہم لے لیتے ہیں اسکوائر پکسلز، اور یہ ہے نو فیلڈ پروگریسو اسکین، اپر فیلڈ فرسٹ، لوور فیلڈ فرسٹ۔ اس کو فی الحال آپ چھوڑ دیں، اس کو میں بتاؤں آپ کو بڑی ڈیٹیل کے اندر۔ یہ یوز ہوتا ہے براڈ کاسٹ کے لیے۔ اور ہم ساؤنڈ میں آ جاتے ہیں، ساؤنڈ آپ لے لیں آپ کی مرضی کے مطابق کہ 44,100 ہرٹز، 48,000 ہرٹز، ہم یہ لے لیتے ہیں۔ ناؤ آپ لے لیتے ہیں 48,000 ہرٹز۔ اس کے علاوہ یہ سب ڈیٹیل آپ کو یہاں سے بھی مل سکتی ہے۔ میں اپنی ویڈیو کو لسٹ ویو کے اندر کرتا ہوں، یہ دیکھیں یہاں میں لے رہا تھا 25 فریمز ہے، اور یہاں پر ہے باقی اور ڈیٹیل دی ہوئی، سائز 1920x1080 لے رہا تھا، یہی ہے۔ لیکن یہاں میں غلطی کر جاتا، میں وہاں لے جاتا 48,000 ہرٹز، یہاں پر دیا ہوا ہے 44,100 ہرٹز۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ میری ویڈیو کی جو آڈیو ہے وہ سیکنڈ ہینڈ ہو جاتی، یعنی ڈبل ہو جاتی، مکسر ہو جاتی، بولنا کچھ اور ہو رہا ہے، آواز صحیح طریقے سے آ نہیں رہی۔ مگر پھر بھی ٹینشن نہیں لیں، میں آپ کو نئی ویڈیو سیکوینس بنانے کا طریقہ میں آپ کو سکھا دیتا ہوں۔ ہم وہیں جاتے ہیں سیٹنگ کے اندر، یہاں میں لیتا ہوں کسٹم والا فل ایچ ڈی، یہاں پر میں 25 فریمز لے لیتا ہوں، اور اس کے بعد یہاں سے میں لیتا ہوں 1920x1080، اور یہاں سے اسکوائر، اسکوائر کے بعد نو فیلڈ 44۔ دیکھیں ماما میں غلطی کر رہا تھا، اس وجہ سے میں 44,100 ہرٹز لے لیتا ہوں، اور باقی یہاں پر جو بھی ہے اوکے کر کے یہ ہم آپ کی سیکوینس بن جائے گی، یہ آپ کی سیکوینس تیار ہو گئی۔ اب سیکوینس کے اندر یہ دیکھیں، آپ کا جو آئیکن ہوتا ہے سیکوینس کا، یہ تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے، یہ دیکھیں یہ آپ کی ویڈیو ہو گئی اوپر، یہ والی یہ آپ کی سیکوینس ہے۔ اس کو میں تھمبنیل ویو کر کے دکھاتا ہوں آپ کو، یہ آپ کی ویڈیو ہو گئی، یہ آپ کی سیکوینس ہے، یہ جو آگے نا یہ جو دیا ہوا ہے میرا کرسل ہے، یہ آپ کی سیکوینس دی ہوئی۔ اب یہ تو ایک طریقہ ہے، اب میں اس کو ویڈیو کو اٹھا کر یہاں رکھا رکھ دوں، ڈراگ اینڈ ڈراپ کر دوں، یہ آپ کی سیکوینس بن گئی۔ آئیے اب میں سیکوینس جو بن گئی، اب میں چاہ رہا ہوں کہ میں سیکوینس کا میں نام بھی چینج کر سکتا ہوں لسٹ ویو میں جا کر، جو میں نام دینا چاہوں، جیسے میں نام دے رہتا ہوں کلاس نمبر 3، یہ کلاس 3 میں نے نام دے دیا۔ اب پھر بھی میں انڈو کرتا ہوں، یہ دیکھیں میں آپ کو جو چیز بتانا چاہ رہا ہوں اس چیز کو نوٹ کیجیے گا۔ سب سے پہلے میں یہاں پہ ویڈیو اٹھا لوں واپس سے، نوٹ کر لی، زیادہ میں نے انڈو کر دیا تھا۔ اور اب میں گیا سیکوینس کے اندر، میں نے نئی سیکوینس بنائی، سیٹنگ میں گیا، کسٹم میں گیا، سسٹم میں آنے کے بعد میں 25 فریم لیا، یہاں پر میں نے لے لیتا ہوں 1920، فل ایچ ڈی کا سائز ہے 1080،
या मैंने स्क्वायर लिया, स्क्वायर के बाद नो फील लिया और यहाँ से मैं ले लेता हूँ 48,000 हर्ट्ज़। अब ये क्या करेगा, हमारा हमारा प्रीमियम प्रो जो है वो बहुत ज़्यादा स्मार्ट है। कैसे स्मार्ट है अब ये देखिएगा। अब मैंने सीक्वेंस जो बना ली, ये सीक्वेंस मेरी क्रिएट हो गई। अब मैं इस वीडियो को जब यहाँ लाकर ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ यहाँ पर टाइम लाइन में, तो आप देखिएगा ये एक छोटा सा एरर देगा। ट्रैक एंड ड्रॉप किया, ये देखें ना, ये इसने नोटिफिकेशन दे दिया, ये बोल रहा आपकी जो वीडियो की सीक्वेंस है और आपने सीक्वेंस बनाई इसमें थोड़ी डिफरेंस है। अब हमारा प्रीमियर प्रो बहुत स्मार्ट है, ये देना आपको दे रहा है दिस क्लिप डस नॉट मैच द सीक्वेंस सेटिंग, चेंज सीक्वेंस टू मैच द क्लिप सेटिंग। तो अब ये पूरी चेंज सीक्वेंस सेटिंग करेगा, ये आपने खुद ब खुद इसने सीक्वेंस सेटिंग चेंज कर दी। अब ये है कि आप इसका वही मैंने आपको बताया, नाम भी चेंज कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, ये हो गया। मगर मैं ज़्यादातर आपको प्रीफर ये करूँगा कि बेहतर ये है कि आप इसके बजाय, मैंने अंडू कर दिया, अपनी पूरी वीडियो को उठाकर आप यहाँ ड्रॉप कर दें, ड्रैग एंड ड्रॉप कर दें। अब ये देखें मेरी वीडियो की, अब मैं आ जा रहा हूँ टाइम लाइन के ऊपर। टाइम लाइन के अंदर आप भी मेरी देख रहे होंगे बहुत लंबी वीडियो चल रही है मेरी, ये बहुत जूम हुई है, मैं इसको जूम आउट भी कर सकता हूँ। जूम इन और जूम आउट करने का तरीका ये है कि आप ऑल दबा कर अपने वाउस के व्हील को अप एंड डाउन करें, ये देखें, ये अभी मैं डाउन कर रहा हूँ तो ये जूम आउट होगा। ये इसी तरह मैं आ जाता हूँ टाइम लाइन के ऊपर, कुछ बटन्स दिए हैं मैं। सबसे पहले मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ ताकि उसके अलावा और भी बताऊँगा कि पहले यस क्या चीज़ है टाइम लाइन के अंदर, क्या है क्या नहीं, क्या पहले ये समझा देता हूँ। अब सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ कि ये ट्रेन ट्रैक देख रहे हैं, V1 V2 V3 A1 A2 A3, ये आप उसको ट्रैक बोल लें या ज़्यादा फोटोशॉप में लेयर होती है इसको लेयर कह लें। इसी तरह आप उसी इसको हाइड भी कर सकते हैं, ऑफ भी कर सकते हैं, ये अपने ऊपर देखा होगा ज़्यादा, मैं इसको बंद किया, इसको ये ऑफ हो गया। इसको लॉक भी कर सकते हैं, लॉक का मैंने आपको बताया था कि लास्ट वीडियो के अंदर कुछ इसको मैंने डिटेल दी थी आपको। इससे ये फ़ायदा होता है कि आपकी जो वीडियो के अंदर चेंजिंग नहीं होती। इसको इसी तरह मैंने आपको जूम इन जूम आउट करने का बताया, इसी तरह आपकी ये ट्रैक को भी जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। कैसे, आप ट्रैक पर है, आपने ऑल दबाया, इसको आपने अपना स्क्रॉल अप किया, ये देखें आपका ये खुद दिख रहा है, आपका थंबनेल दिखना शुरू हो गया। अब थंबनेल के साथ साथ कुछ लोग बोलते हैं कि हमें थंबनेल, आप चाह रहे हैं कि आज थंबनेल दिखे, अब आप बता लें कि मेरे को वीडियो का फर्स्ट थंबनेल दिखे और लास्ट थंबनेल दिखे। तो थंबनेल देखने के लिए आप यहाँ पर ऊपर जो जो दिए बटन्स दिए हुए हैं, इसमें छोटा सा बटन दिया हुआ है सेटिंग का। सबसे पहले हम यहाँ देख लें आपका जो शो वीडियो थंबनेल आ रहा है या नहीं आ रहा, इस पर चेक हुआ हुआ नहीं हुआ हुआ। अब इसके बाद ये आपके सीक्वेंस का जो नाम आ रहा है, यानी सीक्वेंस का नाम मैंने चेंज नहीं किया था, वीडियो को जो मैंने डेट डाली हुई थी, नाम था मेरा, उसी के बराबर में फ्लायर बटन आ रहा है। यहाँ आपके लिए जैसे ही करेंगे यहाँ आ रहा होगा वीडियो हेड एंड टेल थंबनेल, यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये देखें आपका हेड पहला आ गया और लास्ट थंबनेल आपको दिखाया जा रहा है। और इसी तरह आप चाहने के भाई मुझे कंटिन्यूसली जितने भी थंबनेल हैं मेरे को सब के सब दिखे, तो वहीं आप फ्लायर बटन में जाएं, आप यहाँ कर दें कंटिन्यूस वीडियो थंबनेल, ये देखें। अब मैं इसको जूम इन जूम आउट करता हूँ, ये देखें, ये आपको सारे के सारे थंबनेल दिखना है। मगर मैं इसको अपने लिहाज से बोलूँ तो मैं इसको प्रेफर नहीं करता, क्योंकि मेरे जो काम मैं कर रहा हूँ तो मुझे यहाँ पर प्रोग्राम वीडियो के विंडो के अंदर सब चीज़ें दिख रही है। इसलिए आप इसको हाइड भी करना चाहें तो वहीं पर फ्लायर बटन में जाएं आप और इसको कंटिन्यूस के बजाय वीडियो हेड थंबनेल कर दें, ख़त्म। और इसको आप इसको वापस जूम आउट कर दें, ये मेरा ट्रैक कहाँ गया, ये रहा। अब इसमें मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा, इसको पहले मैंने जूम आउट कर देता हूँ ताकि मेरी वीडियो छोटी नज़र आ जाए। यहाँ पर जो बटन दिया हुआ है मैग्नेट स्नैप का, इसको बाज़ अकार लोग उसको ऑफ कर देते हैं, इसको ऑफ नहीं कीजिएगा, इससे उसको ऑन ही रखिएगा। इसमें फ़ायदा ये होता है कि ये मेरी जो वीडियो है, अब अपनी वीडियो को मैं यहाँ लेकर आता हूँ, ये देखें ये खुद ब खुद स्नैप कर रहा है, ये देखें
एक सेकंड, ये थोड़ा जूम हो गया, ये खुद ब खुद स्नैप कर रहा है, और मैं इसको ऑफ कर देता हूँ कंट्रोल जेड करके। इसको मैंने ऑफ किया, अब मैं अपनी वीडियो लेकर आऊँगा। ये देखिएगा, दिख रहा है, ये स्नैप नहीं कर रहा। इसमें बाज़ अवकात ये होता है कि इसमें थोड़ी सी लेयर ले जाती है। कैसे ले जाती है? ब्लैक लेयर आ जाती है, यानी आप समझ रहे हैं कि वीडियो पूरी मर्ज हो गई है, मगर वीडियो मर्ज नहीं होती। ये देख रहे हैं, वीडियो का ब्लैक ऑफिस से लेकर आया, मगर मर्ज नहीं हुई है। इसमें बाज़ अवकात लोग समझते हैं कि हमारी वीडियो मर्ज हो जाती है स्नैप ऑफ करने से, मगर मर्ज नहीं होती। ये देखें, ये छोटी ब्लैक लेयर आई, अब दूसरी वीडियो शुरू होगी। अब इसको स्नैप करने से ये होगा, ये देखें, ये खुद ब खुद स्नैप कर देगा। पर आप पुरानी वीडियो देख रहे हैं मेरी विंडो, ये खुद पता चलता है कि आपकी वीडियो मर्ज हो गई है। साथ साथ अब इसमें ये देखें, इस वीडियो पर मान जाता हूँ, इसको मैंने थोड़ा सा यूम किया वापस से, ये छोटा सा ट्रायंगल आपको बटन नज़र आ रहा है, इसका मतलब ये है कि आपकी कंप्लीट वीडियो की लेंथ पूरी हो गई है। जो कंप्लीट वीडियो की जो लेंथ होती है वो पूरी हो गई है, यानी आपकी स्टार्टिंग है और यहाँ से आपकी एंड है। इसी तरह मैं दूसरी वीडियो लेकर आया, इसमें भी देखिएगा, ये शुरू है और ये एंड है। अब मैं यहाँ से अपनी सोर्स वीडियो से, इसको मैंने बंद किया या मैंने इसको छोटा किया, आई किया मैंने आई किया या ओ किया। अब मैं इस वीडियो को मैंने कंट्रोल आई किया था, कंट्रोल नहीं आई किया था और ओ किया था। ये देखें, इस वीडियो के अंदर ये स्नैप तो हो जाएगी, इससे मर्ज तो हो जाएगी, ये मर्ज हो गई है। बल्कि ये देखें, इस कंट्रोल में ऐड कर देता हूँ, ये देखें ना, ये स्नैप तो हो गई है, मगर इसके अंदर वो ट्रायंगल नहीं आ रहा। क्यों? क्योंकि ये पूरी की पूरी कंप्लीट वीडियो नहीं है, ये पूरी की पूरी कंप्लीट वीडियो नहीं है, इसलिए यहाँ पर आपको ट्रायंगल नहीं दिया गया। ये था आज की क्लास में टाइमलाइन और सीक्वेंस के बारे में आपको डिटेल बताई, थोड़ी सी आपको मैंने सोर्स वीडियो के बारे में भी बता दी कि सोर्स विंडो के अंदर किस तरह हम छोटी सी वीडियो को, यानी पूरी वीडियो को हम लाएँ और कट कर सकते हैं, यानी आए और ओ के ज़रिए, और अपनी वीडियो को पूरा बना सकते हैं। यानी हम चाहें कि यहाँ पर बीच में रख दें, यहाँ रख दें, वहाँ रख दें, इस तो इसकी तरह हम कर सकते हैं। ये था आज की वीडियो। मज़ीद वीडियो के लिए डालने के लिए, प्रीमियर प्रो का पूरा कोर्स डन करने के लिए, अभी तक जितने लोगों ने लर्न ग्राफिक्स के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या बेल आइकन पर क्लिक नहीं किया, वो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन बा आसानी मिल सके। थैंक यू।